तो गाइस ये भाई बैठे हैं, ऊपर से आया बम। अब देखना ये लेकर जाएगा मिस्टर इंडियन हैकर। यहाँ मिस्टर इंडियन हैकर तुरंत गाड़ी को उठाते हैं पल्सर और अपने फील्ड में ले जाते हैं। फील्ड में ले जाने के बाद देखो बम लाते हैं और धराने के लिए माचिस देखे तो माचिस भी ख़त्म है। अब उसके बाद एक ट्रिक इनके पास आता है साइंस की मदद से। गाड़ी में से देखिए रुआ रुआ को भिजाकर पेट्रोल से और गाड़ी के देखिए चालू किए तो चिंगारी फेंका जिससे आग पकड़ लिया। अब ये आग से तुरंत बम को विस्फोट करेंगे और फिर देखिए किस प्रकार से देखिए बम कैसे विस्फोट होता है। यार गाइस इस वीडियो के लिए तो लाइक और